आज है हमारे पास अनबॉक्सिंग करने के लिए Redmi का Y3, जिसे हमने अमेज़ॉन के ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल से ख़रीदा है। तो चलिए देखते हैं अंदर क्या है। ये रहा हमारा Redmi का Y3, जो कि एक रेड कलर के अच्छे से दिखने वाले बॉक्स में आता है। इसके चारों तरफ की ओवरव्यू देख लीजिए। इसमें आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। इसमें आपको Snapdragon 660 का प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसमें आपको एक HD डिस्प्ले देखने को मिलती है और इसमें आपको 4000 mAh की बड़ी बैटरी देखने को मिलती है। ये हमने 332 GB का लिया है, वेरिएंट लिया हुआ है और इसमें आपको बोल्ड रेड कलर देखने को मिलती है। तो चलिए इसको अब खोल के देखते हैं अंदर क्या बॉक्स कंटेंट है। इस सील को हमने ब्रेक कर लिया। यहाँ सबसे पहले आपको एक बॉक्स देखने को मिलता है जिसके अंदर होगा हमारा सिम इजेक्टर टूल, जो कि काफ़ी काम की चीज़ है। और इसके बाद है थोड़े पेपर वर्क्स जो कि कोई काम के नहीं है। और आपको इसके बाद मिलता है एक TPU केस, जो कि आपके फ़ोन को हर सिचुएशन में प्रोटेक्ट करेगा, धूल मिट्टी हो या फिर गिरने से। इसके बाद हमारा अगला मिलता है रखा हुआ Redmi Y3, जो कि हम साइड में रखते हैं। आप देखते हैं अंदर क्या क्या है। इसके अंदर आपको एक चार्जर देखने को मिलता है, जो कि 10 वाट का स्लो चार्जर है। 10 वाट का स्लो चार्जर है। और इसमें आपको एक टाइप A टू टाइप माइक्रो USB केबल देखने को मिलती है। और बॉक्स में आपको कुछ देखने को नहीं मिलता। तो चलिए अब फिर फ़ोन को देख लेते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा दिख रहा है। अब देखते हैं इसमें आपको किस टाइप का सिम स्लॉट देखने को मिलता है। इसमें आपको एक डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट देखने को मिलती है, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसकी आप इंटरनल मेमोरी को इससे बढ़ा भी सकते हैं। अब इसके प्रोटेक्टिंग फिल्म को हटा लेते हैं, जो कि दिखने में काफ़ी चिकना है। अब फ़ोन को जल्दी से कर लेते हैं बूट। जब तक ये बूट हो रहा है तब तक हम लोग बात कर लेते हैं इसके कैमरा की। इसमें आपको फ्रंट में 32 मेगापिक्सल की कैमरा देखने को मिलती है और इसमें आपको बैक में डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलती है, जो कि है 12 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल। इसमें आपको काफ़ी अच्छे फ़ोटोग्राफ्स देखने को मिल जाएंगे। इसमें आपको Android Pie का सपोर्ट देखने को मिलेगा। इसमें आपको Snapdragon 632 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि एक काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। इसमें आपको 720 पिक्सल वाली HD डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी डिस्प्ले है इस प्राइस रेंज में। इसके स्क्रीन की प्रोटेक्शन कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास से की गई है। इसके स्क्रीन का एस्पेक्ट रेशियो 19:9 है, जो कि स्टैंडर्ड साइज़ है। अगर इसके फिंगरप्रिंट की बात करें तो ये काफ़ी एक्यूरेट और फास्ट हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अगर फिज़िकल ओवरव्यू की बात की जाए तो इसमें आपको थोड़े थोड़े बेजल्स देखने को मिलेंगे। इस साइड में आपको एक लॉक बटन, एक 2 वॉल्यूम अप डाउन बटन देखने को मिलेंगे। ऊपर की ओर आपको 3.5 mm वाला ऑडियो जैक देखने को मिलेगा। एक IR ब्लास्ट देखने को मिलेगी। साइड की तरफ सिम इजेक्टर टूल है और नीचे की तरफ माइक्रो USB के पोर्ट और 2 ग्रिल दिए गए हैं। एक ओवरऑल बात की जाए तो ये 7 to 8,000 के प्राइस रेंज के अंदर एक काफ़ी अच्छा फ़ोन निकल के आता है। ये आपको अमेज़ॉन में ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल में और भी सस्ता मिल सकता है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में और चेक कर लीजिए। अब इसके कैमरा की बात की जाए तो इसके आपको हर तरह के शूटिंग मोड्स देखने को मिल जाएंगे। पोर्ट्रेट हो, चाहे पैनोरामा हो या फिर प्रो मोड हो, इसमें आपको हर तरह के शूटिंग मोड्स देखने को मिल जाएंगे। और कुछ सैम्पल्स जो इस फ़ोन से क्लिक किए गए वो आपको स्क्रीन पर दिख ही रहे होंगे। अब इसमें हम लगा देते हैं ये TPU केस, जो कि काफ़ी सॉफ्ट है, जो कि हमारे फ़ोन को प्रोटेक्ट करेगा गिरने से और डस्ट पार्टिकल से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब करें बगैर मत जाइए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा। थैंक यू।